Hello everyone, welcome to AptiPlus Academy for Civil Services. Hope all of you are doing well with your preparation. This is a video on daily topic-wise news analysis where we cover the news from two important newspapers, that is the Hindu and Indian Express. So let's get started with the topic first. Today is 23rd of September and these are the list of the topic. The first is the Ministry of Happiness. This is the editorial in the Indian Express newspaper. Now the second is Lok Sabha clear 3 labor bill. This is again very important in terms of the labor reforms. The third topic is women in armed forces. The recent judgment by the Supreme Court where the short commission services has been commissionized as a permanent commission, right? The fourth topic is draft guideline on the vaccine trial. And the last topic is language diversity of the law. So these are some of the important topic editorial or the a news article that has been reported in this today's newspaper, right? Apart from all this news, we'll discuss some MCQs question at the end of this video and the explanation of yesterday question. So, kal ke jo sawal the, uske kuch important options, explanations, sari cheeze main aapko bataunga. So, stay tuned till end of this video. And those of you who are new to our channel, do not forget to subscribe AptiPlus Academy for Civil Services on YouTube. And if you like this video, do not forget to give a thumbs up. Now starting the session with the first topic, that is Ministry of Happiness. This is there in the Indian Express. Aapko Indian Express ke editorial page mein ye cheeze mil jayegi. And talking about its relevance, it is very important for your general studies paper 2 and 3 per se. Right? Dono paper mein important hai. Aur agar prelims ki baat kare, specifically prelims ke liye, to kuch kuch fodder point honge jo main aapko saath ke saath batata chalunga. Prelims ke liye bhi cheeze ye important hai. Editorial, this is written by IRS officer. उन्होंने कहा है कि जो happiness economics है, that has finally received the global recognition. और आगे मैं आपको global जो happiness index है, उसके बारे में भी सारी चीजें detail में बताऊंगा. तो क्या है happiness economics? तो एक तरह का economics है जो indicators है, जहाँ पे gross national product, per capita income, healthcare facilities, employment and wealth must be related with the national happiness. इसको हम happiness economy के तौर पे define कर सकते हैं. So these are more generalized question. अगर आप ऐसे लिख रहे हैं, तो ऐसे में इस तरह के जो fodder point है, that would be again very relevant for you. So कुछ important indicators मैं फिर से repeat कर रहा हूँ. Gross national product, per capita income, healthcare facilities, employment and wealth must be related with the national happiness. Now coming to the World Happiness Report, जो 2020 की report publish हुई थी, आप इसके बारे में write in the comment section कि कौन इसको publish करता है, उसके बारे में आप जरूर बताएं comment section में. तो जो World Happiness Report है, उन्होंने 156 countries में सारी चीजों को evaluate किया, और जो 6 variable रहे थे, जो happiness report की जो important components हैं, उसमें है income, individual की country में हर individual की क्या income है, health life expectancy क्या है, सोशल सपोर्ट क्या है, फ्रीडम, ट्रस्ट एंड जेनरोसिटी. सो दीज आर द 6 की वेरिएबल अमंग विच द वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट इज बीइंग क्रिएटेड और जनरेटेड और बीइंग इवैल्यूएटेड. फिनलैंड की अगर बात करें, फिनलैंड इज अ कंट्री दैट रैंक टॉप अमंग द हैप्पीनेस इंडेक्स डिस्पाइट नॉट हैविंग द हाइएस्ट जीडीपी. जीडीपी वहाँ पे कम है, बट स्टिल दे हैव अ वर्क लाइफ बैलेंस मटेरियल सुपीरियर कंट्रीज हैं एंड अदर कंट्रीज आर रैंक लोअर देन फिनलैंड. नाउ पीपल कवर्ड इन द सोशल सेफ्टी नेट, दे हैव लिटिल टू वरी अबाउट हेल्थ केयर, एजुकेशन, अनएम्प्लॉयमेंट एंड ओल्ड एज पेंशन. तो इंडिया में खास करके अभी हैप्पीनेस को लेकर के हमारी रैंकिंग काफ़ी अच्छी नहीं है. आप में से अगर जिन लोगों को रैंकिंग पता है, सो डू राइट योर आंसर इन द कमेंट सेक्शन. आप मुझे कमेंट में बताएं कि इंडिया की क्या रैंकिंग है. नो ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस की बात करें, ये वर्ड बहुत ही फेमिलियर होगा आप लोगों के लिए जिन लोगों ने इकोनॉमिक्स पढ़ी है. सो जनरली इस पर क्वेश्चन भी UPSC ने पूछा हुआ है. तो ये जो टर्म है ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस, दिस वॉज कॉइंड इन 1979 बाय भूटान. भूटान अभी भी इसके इंडिकेटर या उनके जो बेसिकली जो ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस है, वो एक बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वहाँ के इकोनॉमी के लिए, वहाँ की सरकार के लिए. सो ये डिटरमाइन करती है 9 डोमिनेंस पे, और इनके 4 इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं. तो 2011 में हुआ क्या था, जो यूनाइटेड नेशन है उन्होंने रिकॉग्निशन दी थी अचीवमेंट ऑफ हैप्पीनेस एज अ फंडामेंटल ह्यूमन गोल, एंड दे हैव डिसाइडेड टू ऑब्जर्व मार्च 30 एज इंटरनेशनल डे ऑफ हैप्पीनेस. सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने की जरूरत है.
Now, India, Canada, Brazil, US, UK, UAE, or Philippines and Thailand, they have undertaken the efforts to increase the happiness and well-being beyond the GDP. तो इन कंट्री ने इनिशिएटिव ली है, बट इंडिया की परफॉर्मेंस अगर मैं स्पेसिफिकली बताऊं तो बहुत अच्छी नहीं है. ऑल्दो कनाडा इज डूइंग वेल, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स इज डूइंग वेल, एंड द कंट्री लाइक फिलीपींस एंड थाईलैंड आर डूइंग वेल. नाउ कमिंग टू द हैप्पीनेस टास्क इन इंडिया, इंडिया में किस तरह के टास्क बताए गए हैं, इंडिया में किस तरह की चीज़ें चल रही हैं, तो बहुत सारे ऐसे स्टेट्स गवर्नमेंट हैं जिन्होंने इनिशिएटिव लिया है. दे हैव द राइट अर्नेस्ट एंड स्टार्टेड हैप्पीनेस काउंसलिंग की गई है. अगर हैप्पीनेस क्लासेस की बात करूँ तो दिल्ली में कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्कूल्स हैं जहाँ पे इसको टेस्ट एंड ट्रायल बेसिस पे भी इम्प्लीमेंट किया गया है. गुजरात यूनिवर्सिटी है रिसेंटली इंट्रोड्यूस्ड अ सर्टिफिकेट कोर्स ऑन हैप्पीनेस काउंसलिंग, ठीक है, एंड मेडिटेशन, योगा, न्यूरोलॉजी, सोशल एक्टिविटीज़, म्यूजिक, फूड एंड डांसेस. तो ये सारी चीज़ें अगर आप कभी भी इस तरह के हैप्पीनेस रिलेटेड या ऐसे पे लिख रहे हैं तो ये चीज़ें आप वहाँ पे फोटो पॉइंट के तौर पे यूज़ कर पाएंगे. नाउ मध्य प्रदेश की बात करूँ तो मध्य प्रदेश हैज सेट अप हैप्पीनेस डिपार्टमेंट एंड ऑर्गेनाइज हैप्पीनेस कैंपस टू टीच पॉजिटिव आउटलुक टूवर्ड्स द लाइफ. और अगर आंध्र प्रदेश की बात करें साउथ इंडिया में तो दे हैव कम अप विद द हैप्पीनेस इंडेक्स डिपार्टमेंट टू मेजर द डेवलपमेंट इन द स्टेट्स. तो दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स टेकन बाय द स्टेट गवर्नमेंट इन इंडिया. नाउ वे फॉरवर्ड की अगर बात करें तो सबसे पहले जो जरूरत है, वी नीड टू हैव अ पैराडाइम शिफ्ट टूवर्ड्स एन इफेक्टिव मैकेनिज्म टू डिलीवरी द स्किल ऑफ द हैप्पीनेस. किस तरह से स्किल भी बढ़ाया जाए, लोगों को काउंसलिंग के लिए बताया जाए, एक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की जाए, क्वालिटी हैप्पीनेस इम्पार्ट कर सकते हैं, उसकी तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है. सोशल एंड इकोनॉमिक टेंशन नीड टू बी एड्रेस. आज के डेट में जो सामाजिक और आर्थिक जो तंगी है या जिस तरह की जो टेंशन है, दैट हैज़ टू बी एड्रेस्ड एंड इट शुड एड्रेस पॉजिटिविटी, मेंटल पीस एंड हैप्पीनेस. एंड इंडिया हैज़ मेड ट्रिमेंडस एफर्ट्स राइट इन द इकोनॉमिक प्रोस्पैरिटी एंड हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर. But talking about the health infrastructure, still many people are not capable to afford the healthcare in India. So affordability की अगर बात करें तो अभी भी हमारे country को बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है. Now we need to focus on the social safety network as well. जो हमारी social safety net है उस पर काम करनी है, जो social security मिल रही है लोगों को उस पर काम करने की ज़रूरत है, so that the entire gamut of the people should be covered in this, right? So this would be the way forward. Now let's move ahead to the other topic, that is Lok Sabha cleared 3 labor bill. You can find this news in the national page of the Hindu. 3 important bill jo the labor laws aur lekar ke jo labor bills hain unko pass kiya gaya. So prelims ke liye any day this is important, and general studies paper 2 would be much relevant. Recently Lok Sabha ne clear kiya hai 3 लेबर बिल को, जिसको एमलगेट कर दिया गया, मिक्स कर दिया गया, मिला दिया गया एक में, एंड दे आर ऑन द लॉज ऑफ सोशल सिक्योरिटी, ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड इंडस्ट्रियल रिलेशन. मैं आगे आपको तीनों बताऊंगा जो जो चीज़ें हैं. एंड दिस वुड असर द चेंज इन इंक्लूडिंग अलाउइंग द कंपनीज जहाँ पे 300 से कम वर्कर हैं उनको हायर और फायर विदाउट अप्रूवल किया जाता था गिग इकोनॉमी में या प्लेटफॉर्म में, उन सारे लोगों को अब सोशल सिक्योरिटी के अंदर रखा जाएगा. नाउ जो इम्पॉर्टेंट बिल्स थे जिनको एमलगेट किया गया, तो सबसे पहली है इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड 2020 एंड द ऑक्यूपेशनल सेफ्टी हेल्थ केयर वर्किंग कंडीशन कोड 2020. द कोड ऑफ सोशल सिक्योरिटी 2020 वॉज पास्ड बाय द वॉइस बोर्ड. तो ये 3 बिल हैं दैट वॉज पास्ड बाय द वॉइस बोर्ड. और रेफरिंग टू द सोशल सिक्योरिटी कोड बिल, जो मिनिस्टर थे उनके मुताबिक ये 70 साल में आज़ादी के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है जहाँ पे 50 करोड़ वर्कर को अनऑर्गेनाइज सेक्टर में इंक्लूड किया गया इन एनी काइंड ऑफ सोशल सिक्योरिटी. सो अ बिग रिफॉर्म कमिंग टू द लेबर पीपल कम्युनिटी हु आर वर्किंग फॉर द अदर इंटरप्राइजेस. लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें होगी वो होगी इम्प्लीमेंटेशन को लेकर के, राइट. इन इंडिया इम्प्लीमेंटेशन इज़ अ बिग फॉल. सो यहाँ पे देखना होगा कि इम्प्लीमेंटेशन कैसे हो. अगर आप एग्जामिनेशन में इसका आंसर को लिखते भी हैं तो आप इम्प्लीमेंटेशन में अपने जो व्यूज़ है वो काफ़ी न्यूट्रल रखिएगा, ऑप्टिमिस्टिक रखिएगा, ताकि एग्जामिनर को ये लगे कि हाँ अ पर्सन हु इज़ राइटिंग द आंसर इज़ वेरी ऑप्टिमिस्ट एंड ही कैन डू इट, राइट. तो आपको हमेशा एक न्यूट्रल व्यू रख करके ही आगे चीज़ों को बताना है. नाउ कमिंग टू द एक्ट दैट हैज़ बीन सब्सड्यूम अमंग द 13 एक्ट सब्सड्यूम,
The Occupational Safety Code 2020, Interstate Migration Work Regulation Employment Service Condition Act 1979, which come under the spotlight during the COVID-19 lockdown. जब migrant worker एक जगह से दूसरे जगह पे जा रहे थे, जो बड़े शहरों से छोटे शहरों पे migrate कर रहे थे, because of the safety and the wage security, so these people has taken into the consideration. और जो new bill होगी, that will cover the contract and it will directly hire the interstate workers, right? तो कुछ जो एक्ट को सब्ज्यूम भी कर दिए गए हैं इस नए बिल के साथ. नाउ कमिंग टू द अदर टॉपिक, दैट इज वुमेन इन द आर्म्ड फोर्सेस. जो शॉर्ट कमीशन सर्विसेज के वुमेन जो सर्विसेज ऑलरेडी आर्म पैरामिलिट्री फोर्सेस में थे, आर्म्ड फोर्सेज में थे, उनको अब कमीशन सर्विस के सुप्रीम कोर्ट ने जो गाइडलाइन दी उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं. सो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर जनरल स्टडीज पेपर वन, जहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट की बात की गई है. जनरल स्टडीज पेपर टू, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स एंड पॉलिसी, एंड इट इज इक्वली इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन. तो इंडियन नेवी ने मंडे को, मतलब रिसेंटली अनाउंस किया था कि जो सिलेक्शन है ऑफ टू वुमेन ऑफिसर एज अ ऑब्जर्वर इन द हेलीकॉप्टर स्ट्रीम्स, राइट. सो दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम कि किसी भी वुमेन को एयरबैट जो कंपेनेंट्स होते हैं, जो कम्बाट्स होते हैं, उनमें ऑपरेटिंग के लिए वॉरशिप में लगाया गया. दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन नेवी. सुप्रीम कोर्ट की इस पर कुछ इंपॉर्टेंट जजमेंट थी. तो सुप्रीम कोर्ट ने सिग्निफिकेंट जजमेंट दी थी मार्च में, जहाँ पे उन्होंने अपहेल किया था कि जो वुमेन होंगी शॉर्ट कमीशन सर्विसेज में इन द नेवी वुड बी एलिजिबल फॉर द परमानेंट कमीशन. सो दिस पॉइंट इज अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैन राइट दिस. एंड द नेवी हैज ऑल्सो इंट्रोड्यूस फर्स्ट वुमेन पायलट इन दिसंबर लास्ट ईयर, राइट. तो वुमेन इन इंडियन नेवी की बात करें, एक क्रोनोलॉजी में आपको बताना चाहूँगा, एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड किस तरह से चीज़ें चली है. प्रायर टू 1992 की बात करें तो जो वुमेन ऑफिसर्स थी इन द नेवी, देवर ओनली इंडक्टेड इन द मेडिकल स्ट्रीम. और जो आर्म फॉर मेडिकल सर्विसेज होता है, सिर्फ उनको इसी में चीज़ों में इंडक्ट किया जाता था. फिर क्या हुआ, आफ्टर 1992 जुलाई, नेवी हैज स्टार्टेड इंडस्ट्रिंग वुमेन थ्रू द स्पेशल एंट्रीज की, जहाँ पे शॉर्ट कमीशन सर्विस जिसको बोलते हैं, उसके थ्रू फिर इनकी अपॉइंटमेंट शुरू हुई. नाउ ओवर द टीयर्स क्या हुआ, फिर जो ब्रांचेस थे उसको एक्सपैंड किया गया, उसमें और कुछ लिस्ट ऐड किए गए. तो करंटली अभी वुमेन जो ऑफिसर्स हैं जो नेवी में ज्वाइन करती हैं, दे आर एबल टू वर्क फॉर द एयर ट्रैफिक कंट्रोल, ऑब्जर्वर, लॉ, लॉजिस्टिक्स, एजुकेशन, नेवी, आर्किटेक्चर, पायलट इन मरीन रिकॉग्निशन स्ट्रीम्स, राइट. और ये नेवल आर्टमेंट इंस्पेक्टर जो है, वहाँ पे भी ये तीनों लोग काम कर रहे हैं, राइट. तो बहुत सारे ब्रांचेस का जो दायरा है, दैट हैज़ बीन एक्सपेंडेड एंड इट हैज़ मेड मोर वाइड. और 2000 के बाद की अगर बात करें तो वुमेन ऑफिसर्स वेर ऑल्सो देयर फ्रॉम द मेडिकल एंड लॉजिस्टिक स्ट्रीम दैट वर डिप्लॉयड इन द नेवी वॉरशिप्स, राइट. जो बोर्ड नेवी शिप्स होते हैं उनमें भी इनको इंक्लूड किया गया. और सुप्रीम कोर्ट के अब के रिसेंट जजमेंट के बाद परमानेंट कमीशन तो हो ही गई है. तो परमानेंट कमीशन की बात करें तो जिस तरह की जो माइलस्टोन जजमेंट रही है सुप्रीम कोर्ट की, जहाँ पे शॉर्ट कमीशन सर्विसेज को परमानेंट कमीशन में अलाउ कर दिया गया है. एंड इन द शॉर्ट कमीशन सर्विसेज, जो अगर टेनोर की बात करूँ, जो शॉर्ट कमीशन सर्विसेज, कई लोगों को कन्फ्यूजन होती है कि शॉर्ट कमीशन सर्विसेज होती कितनी टाइम की है, तो ये सिर्फ 10 साल के लिए होती थी. उसके बाद इसको एक्सटेंड किया जाता था ऑन द परफॉर्मेंस बेसिस, जिस तरह के ऑफिसर्स का परफॉर्मेंस है, हर 4 साल के लिए उसको एक्सटेंड किया जाता था. वो भी उसमें भी कुछ लिमिटेशन है, बहुत मल्टीपल टाइम उसको नहीं बढ़ा सकते हैं. नाउ द वुमेन ऑफिसर्स, जो जिस तरह से जो डिसीजन आई है सुप्रीम कोर्ट की, सो दिस वुड रिजल्ट इन पोस्टिंग द कमांडिंग पोजिशन टू द शिप एज अ की कैरियर एडवांसमेंट. वुमेन के लिए कैरियर एडवांसमेंट का एक बहुत बड़ा रास्ता खुल गया इससे, एंड ऑपरेशनल स्ट्रीम्स में भी अब लोग काम कर पाएंगे. So this is a landmark judgment by the Supreme Court where they have allowed the women from the short commission service to get into the permanent commission. Now the other topic is draft guideline on the vaccine trial. ये भी काफ़ी important news है. तो ICMR की और जो FDA है, हमारे जो US की FDA है, उन सारी चीज़ों को देखते हुए जो guideline बनाई गई है उसके बारे में बातें हैं. So this is important for your general studies paper 3. And equally important for your prelims examination. So according to the draft guideline, अभी जो Central Drugs Standard Control Organization है, जिसको सिटको भी कहते हैं, CDSCO, इन्होंने कहा है, एक एपेक्स रेगुलेटर बॉडी है इंडिया में वैक्सीन ट्रायल्स को लेकर के, इनके मुताबिक जो COVID-19 के जो वैक्सीन के ट्रायल चल रहे हैं उसमें अगर एटलीस्ट 50% ऑफ प्रोटेक्शन होनी चाहिए, या तो वो प्रिवेंट करे उस बीमारी को. दोनों चीज़ें नहीं हो सकती. प्रिवेंट, सी व्हाट दे हैव सेड, कि अ पोटेंट COVID-19 वैक्सीन
out to confer at least 50% protection and able to either prevent the infection. 50% protection दे और या तो बीमारी को prevent करे और disease but not necessary, बहुत ज़रूरी नहीं है दोनों चीज़ करे, right? तो ये अभी जो initial stage में जो regulation आई है वो ये है. हो सकता है इसके बाद जब vaccine पूरी develop हो जाए तो कुछ guideline भी change होंगे. इंटरनेशनल पैरामीटर्स बताए गए हैं, जिस तरह से CDSCO है उन्होंने गाइडलाइन जो अभी स्टैंडर्डली फॉलो की है वो WHO की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो किया है, और जो इंटरनेशनल रेगुलेटर हैं US की USFDA जो फूड्स एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन है US की, उनके जो गाइडलाइन है उनको फॉलो किया गया है इंडिया के बेसिकली ट्रायल गाइडलाइंस में. नाउ ट्रायल वैक्सीन कैंडिडेट की अगर बात करें अक्रॉस द वर्ल्ड और इंडिया में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, तो जो अर्ली टेस्ट हुई थी बेसिकली दे वे ट्राइड ऑन द मंकीज, किसी भी वैक्सीन की मंकी और रैट में ही ट्रायल की जाती हैं. तो जो एस्ट्राजेनिका है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ जिनकी कोलेब्रेशन है, उन्होंने एनिमल में ट्राई किया और जो रिजल्ट्स आए थे उसमें जो लंग्स में इन्फेक्शंस थे वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुए, सीवियर मैनिफेस्टेशन ऑफ द डिजीज हैव बीन शोन. तो बहुत पॉजिटिव रिजल्ट्स आए हैं. उसके बाद इसी चीज़ को सेम वैक्सीन को आगे फेज 3 में कंटिन्यू किया गया. अदर कंट्रीज में इंडिया भी इंक्लूडेड है, जहाँ पे पुणे बेस्ड जो हमारी SII है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, उन्होंने फेज 3 के ट्रायल स्टार्ट किए. ये ट्रायल को अभी बीच में रोक दिया गया था बिकॉज क्योंकि UK में कुछ ऐसे वॉलेंटियर थे जिनके सिम्टम्स अच्छे नहीं दिख रहे थे आफ्टर द वैक्सीन वर्ड एडमिनिस्टर. उसके बाद सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया स्टार्टेड द ट्रायल, और हैदराबाद की जो भारत बायोटेक है दे हैव ऑल्सो स्टार्टेड, दे हैव डेवलप्ड अ वैक्सीन, कोवैक्सीन जिसका नाम है, एंड दिस वुड बी बेस्ड ऑन इनएक्टिवेटेड वायरस रिपोर्टेड ऑन द टेस्ट ऑफ द एनिमल दैट शोज द प्रेजेंस ऑफ द वायरस, राइट. तो कुछ इंपॉर्टेंट ट्रायल्स इंडिया में भी चल रहे हैं, फेज 3 के स्टेजेस में हैं. बहुत ही जल्द वी आर एक्सपेक्टिंग समवेयर क्लोज टू जनवरी और फरवरी, क्योंकि जो हमारी हेल्थ मिनिस्ट्री है उन्होंने प्रॉमिस किया है कि बाय मार्च 21 द वैक्सीन वुड बी देयर इन इंडिया, राइट. तो लेट्स सी, आई पर्सनली फील समवेयर क्लोज टू जनवरी और फरवरी मोस्ट प्रोबेबली द वैक्सीन वुड बी अवेलेबल इन इंडिया. नाउ एस्ट्राजेनिका की बात करें तो पब्लिकली उन्होंने ट्रायल प्रोटोकॉल भी रिलीज़ की थी, और ये बताया था जिस तरह से 150 लोगों की जो कंफर्म केसेस थे, जो पार्टिसिपेंट्स थे, उनको वैक्सीनेट किया गया, प्लेसिबो की शॉट्स दिए गए उनको, एंड दे वर एबल टू सी द गुड एनफ रिजल्ट्स, राइट. और जो US की बायोटेक फर्म्स है मॉडर्ना और जो फाइजर कंपनी है, उन्होंने भी ट्रायल प्रोटोकॉल स्टार्ट किया, डिटेल स्ट्रैटेजी बनाई है इंडियन कंपनी के साथ कोलैबोरेशन करके, राइट. Now coming to the last topic, that is language diversity of the law. यहाँ पे ये आपको आज के editorial page में मिल जाएगी, बहुत ही important है ये article editorial basically, जहाँ पे language diversity को लेकर के बातें बताई गई हैं. So this is important for your general studies paper 2, और specifically इस ऐसी topic है जहाँ पे ऐसे में भी सवाल पूछे जा सकते हैं. तो इंडिया इज़ द वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो ड्राफ्ट बिल अभी रिसेंटली टेबल्ड हुई थी इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को लेकर के, उस बिल को सिर्फ 2 लैंग्वेज में पब्लिश किया गया है, दैट इज़ हिंदी एंड इंग्लिश, राइट. सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में कहा गया, और इंडिया के जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो 22 लैंग्वेजेस है जो कि शेड्यूल 8 में ऑलरेडी मैंशन है. तो यहाँ पे ये बताया गया कि बीइंग द वर्ल्ड लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, जहाँ पे हर तरह पे डाइवर्सिटी है, हर 20 किलोमीटर्स पे 30 किलोमीटर्स पे लैंग्वेजेस चेंज हो जाते हैं, तो इतनी बड़ी जो इन्वायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट की जो नोटिफिकेशंस थी वो सिर्फ 1 लैंग्वेजेस में क्यों हुई है. अगर आप PIB, अगर आप में से किन्हीं लोगों ने वेबसाइट खोला होगा PIB का, तो आपने वहाँ पे नीचे देखा होगा, वहाँ पे अलग अलग लैंग्वेज में आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे या कोई भी न्यूज़ है तो उसको पढ़ पाएंगे. तो यही चीज़ के लिए प्रोटेस्ट की गई है लोगों की कि सिर्फ हिंदी और इंग्लिश क्यों, जब हमारे पास लैंग्वेज की डाइवर्सिटी है, जब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल 8 में ये मेंशन है कि जो 22 लैंग्वेजेस हैं वो इंडिया के ऑफिशियल लैंग्वेज कंसीडर किए जा सकते हैं, तो सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में क्यों है. और हिंदी और इंग्लिश में होने की वजह से बहुत सारे एक लिमिटेशन हो जाती है, तो पीपल आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड, नॉट एबल टू कॉम्प्रीहेंड. तो यहाँ पर ज़रूरी है कि और लैंग्वेज को भी इनकॉर्पोरेट किया जाए, तो उसको लेकर के प्रोटेस्ट चल रही है, उसी में सारी बातें बताई गई हैं. नो यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963 के बारे में आपको बताना चाहूँगा मैं. तो इस एक्ट के थ्रू गवर्नमेंट के पास पावर है कि जो भी पब्लिकेशंस होंगी वो सिर्फ हिंदी या फिर इंग्लिश में ही होगी,
एंड एज अ रिजल्ट जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपने डी फैक्टो की पावर को यूज़ करते हुए वो सिर्फ हिंदी और इंग्लिश में निकालती, किसी नॉन इंग्लिश या नॉन हिंदी स्पीकिंग सिटीजन को ध्यान नहीं देते हुए सिर्फ इंग्लिश और हिंदी में ही ऑफिशियल गजट को पब्लिश किया जाता है, राइट। दिस इज बिकॉज दिस इज मेंशन इन द ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963। नाउ लैंग्वेज पॉलिटिक्स की बात की गई है, जिस तरह से इंडिपेंडेंस के बाद लैंग्वेज हैज़ बिकम वन ऑफ द मेजर मार्कर फॉर द पॉलिटिकल आइडेंटिटी इन इंडिया। जो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स की बात करें तो 1956 में लिंग्विस्टिक बेसिस पे ही रीऑर्गेनाइजेशन भी की गई, बट लैंग्वेज हैज़ प्लेड अ की रोल इन शेपिंग द इंडियन पॉलिटिक्स। अभी आप देखोगे बहुत सारे ऐसे रीजनल पार्टीज़ हैं जहाँ पे साउथ के भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्टीज़ हैं, नॉर्थ के पार्टीज़ हैं, नॉर्थ ईस्ट के पार्टीज़ हैं। सो ये सारी चीज़ें जब इंक्लूड हो रही हैं, जब एक पार्टी बन सकता है सारे डाइवर्सिटी ऑफ लोगों से, तो क्यों नहीं जो नोटिफिकेशन है वाई दैट शुड बी ओनली इन हिंदी एंड इंग्लिश, वाई शुड नॉट द अदर लैंग्वेज शुड बी इनकॉर्पोरेटेड, राइट। एंड सिमिलरली द सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर्स सच एज पासपोर्ट ऑफिस डीलिंग विद द सिटीजनशिप अक्रॉस द सिटीजन ऑपरेटिंग टू इंगेज विद द गवर्नमेंट लैंग्वेजेस शुड चूजिंग देयर लैंग्वेज, राइट। तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी देने की जरूरत है। आप आधार इनरोलमेंट भी देखो, दैट इज देयर ओनली हिंदी और इंग्लिश, और अलग लैंग्वेजेस को भी प्रमोट करने की जरूरत है बिकॉज दैट इज देयर विच इज मैंशन इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। भारत के संविधान में शेड्यूल में ऑलरेडी 22 लैंग्वेजेस मैंशन है। नाउ एग्जाम्पल लेने की जरूरत है हमें यूरोपियन यूनियन से। रिसेंट में देखा यह गया कि जब डिमांड हुई थी लॉज में, जब पब्लिक रिकॉर्ड चीज़ें मेंटेन की जाती है, खास करके मैं आपको यहाँ इंडिया में सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में बताऊं, तो 22 लैंग्वेजेस हमारे पास हैं, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया। और जो मल्टी लिंग्विस्टिक जूरिसडिक्शन थी यूरोपियन यूनियन की, अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं यूरोपियन यूनियन की, जहाँ पे 24 लैंग्वेजेस ऑफिशियली अवेलेबल है मेंबर स्टेट के लिए, तो जो भी वहाँ पे लॉ बनती है वो 24 लैंग्वेजेस में मेंबर नेशन को दी जाती हैं। एंड दिस पॉलिसी अलाउ ईयू नेशन टू कम्युनिकेट विथ ईयू इंस्टीट्यूशन। जो 24 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं उन सारे लैंग्वेजेस में लोग रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, सेम लैंग्वेज कैन ऑल्सो बी यूज, ऑल द 24 लैंग्वेज कैन बी यूज इन द ईयू, लाइक जो यूरोपियन यूनियन है वहाँ पे। तो इंडिया में भी ये सारी चीज़ों को इनकॉर्पोरेट करने की ज़रूरत है और इस तरह के एग्जाम्पल्स भी लेने की ज़रूरत है। अगर आप ऐसे में लिखेंगे तो यू कैन राइट अबाउट द यूरोपियन यूनियन। पर लेट्स मूव अहेड टू द आंसर ऑफ द डे। जो कल के सवाल थे उसके आंसर्स मैं आपको बता दूं। द फर्स्ट क्वेश्चन हेयर द करेक्ट ऑप्शन इज सी। जो दोनों ऑप्शन है वो करेक्ट है। मैंने आपसे पूछा था मसाला बॉन्ड के बारे में, तो द मूव टू परमिट द मसाला बॉन्ड इज एन अटेम्प्ट टू इंक्रीज द इंटरनेशनल स्ट्रेचर ऑफ द रूपी एंड स्टेप्स टूअर्ड फुल करेंसी कंट्रोलेबिलिटी, जहाँ पे फ्रीडम होती है इंडियन करेंसी को दूसरे करेंसी एक्सपेक्टेड करेंसी में विदाउट एनी रिस्ट्रिक्शंस। और जो स्टेटमेंट टू है वो भी करेक्ट है, दैट द ऑफशोर इन्वेस्टर अर्न बेटर रिटर्न बाय इन्वेस्टिंग इन मसाला बॉन्ड रैदर देन बाय इन्वेस्टिंग इन होम कंट्री। और जो भी इन्वेस्टर है वुड बी बेनिफिटेड फ्रॉम हिज इन्वेस्टमेंट इन मसाला बॉन्ड देन इफ द रूपी एप्रिशिएट एंड द टाइम इज time mature, तो maturity के time में they get the good amount. So the reference here is from the business line and the Hindu. Now coming to the second question, यहाँ पे जो सवाल है उसके जो correct option है वो है B. The first statement is incorrect, that the Gadar party was a revolutionary group, organized the weekly newspaper Gadar, and it is not the Indian Mirror. It was founded by the Devendranath Tagore in 1862. Now the second statement is correct, that the Gadar party headquarter was located in San Francisco. And it has along the coast in the far of the east. So you have read in this, the source of the reference here is Modern India. Bipin Chandra ki jo book hai ya Spectrum ki jo book hai. Dono mein se koi bhi agar book padh rahe hain, to usme sari cheeze detail mein di hui hai. Now let's move ahead to the MCQ's question of the day. Now starting the first question. So the first question is coming from Polity. Which of the following statement with regards to impeachment of president is correct? So the impeachment charges can be initiated by the upper house of the parliament only. And the impeachment of the president is a quasi-judicial procedure in the parliament. So you have to choose the correct option. You can write your answer like A, B, C or D in the comment section down below. So do participate, write your answer in the comment section down below. Now moving to the second question from the Indian Economy. Consider the following statement with reference to the prompt corrective action. जिसको PCA भी कहते हैं, economy, current affairs, दोनों में चीज़ें important है. ये मैंडेट करती है बैंकों टू कट द लेंडिंग रेट टू द कॉर्पोरेट एंड फोकस ऑन रिड्यूसिंग द कंसंट्रेटेड लोन टू द सर्टेन सेक्टर। नाउ द सेकंड स्टेटमेंट इज इट रिस्ट्रिक्ट द बैंक फ्रॉम ओपनिंग अ न्यू ब्रांचेस एंड पेविंग द डिविडेंड्स, राइट। सो दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हियर। नाउ यू कैन चूज द करेक्ट ऑप्शन फ्रॉम दिस ऑप्शन लाइक ए बी
C or D. And if you have any additional information regarding the PCA, you can also write and you can share us the details in the comment section down below. तो आपके पास कोई भी इन्फॉर्मेशन है वो जरूर आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं. इफ यू हैव एनी अदर कंसर्न डू लेट अस नो, विल बी मोर देन हैप्पी टू असिस्ट यू. फॉर टाइम बीइंग आई एम साइनिंग ऑफ, विश यू ऑल द बेस्ट, स्टे होम स्टे सेफ. थैंक यू सो मच.